नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube चैनल टेक्निकल ओपीजी पर। दोस्तों आज इस वीडियो में आपके लिए लेके आया हूँ एक अमेजिंग स्मॉल कूलर। इसको आप परचेज कर सकते हैं बिल्कुल कम रेट में, और इसको देखने के बाद आपको किसी और कूलर को ख़रीदने का मन नहीं होगा। तो आज इस वीडियो में आपको एकदम बताने वाला हूँ इस एयर मिनी छोटे कूलर्स के बारे में। इसकी क्या रेट है और ये कैसे चलता है और इसमें कितना पानी आता है, वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ। ये एयर कूलर है हाउस का। सो आप देख सकते हो जो आपके सामने कूलर है, इसकी साइज बस इतनी है जितनी मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, और इससे एक बंदा आराम से लगा के सो सकता है। जो आपके सामने मैं अभी साइज़ दिखा रहा हूँ वो इसकी एकदम परफेक्ट साइज है। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो भी मैं आपको बता देता हूँ, ये जो है चार्जिंग से, फ़ोन की चार्ज से ये चार्ज होता है। जो आपके सामने पिन दिखाई दे रही है, इससे आप अच्छी तरह इस तरह चार्ज में डाल सकते हैं। इसको आपके सामने ये देख सकते हो, आपको इसके सामने USB जैसी ये पिन मिलेगी, जो आपके सामने मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। ये पिन आप जैसे ही चार्जर के अंदर कांटेक्ट करेंगे, उसके बाद इसकी पिन है, आप जैसे ही अपने इस कूलर में लगाएंगे तो इससे ये चार्ज हो जाएगा। और चार्ज होने के बाद ये कम से कम 6 घंटे या 7 घंटे चलेगा, और इस ये चार्ज होने में कम से कम 2 या ढाई घंटे लग सकते हैं। ढाई घंटे चार्ज होने के बाद आप इसको 7 घंटे तक चला सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या क्या फीचर्स है। जो आप सामने देख सकते हैं, आप इसको मरोड़ भी सकते हैं, आप इस तरह घुमा भी सकते हैं। इसकी जो आप चाहते हैं कि इसकी हवा कम आए तो आप इसकी जो पंखियाँ होती है उसको नीचे भी कर सकते हैं, ऊपर भी कर सकते हैं। जो आपको साइड बार में दिखाई दे रहा है, जो ये नीचे का हिस्सा है, जो साइड का हिस्सा है, वो चारों तरफ से आपको दिखाई दे रहा है। और इसकी पानी की बात करें तो इसमें पानी आता है 1 लोटा। सो मैं आपको इस कंपनी का नाम बता दूँ, इसका नाम है अम्पेल विंग्स। जो इस अगर आप इसकी प्राइस के बारे में बात करना चाहते हैं तो इसकी प्राइस है ओनली फॉर 236 रुपये। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो कैसे ख़रीदेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूं। सो उससे पहले अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो लाइक कर लेना यार, क्योंकि हर एक वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो फ्रेंड आपको बता देता हूँ कि ये जो मार्केट में लाएंगे तो आपको मिलेगा 600 रुपये में, बट आप अगर इसको अमेज़ॉन से बुक करते हैं तो ये आपको मिलेगा 200 ओनली फॉर 36 रुपये में। जैसे ही आपको 236 रुपये में मिलेगा, इस कंपनी का आप नाम देख सकते हो, एम्पेल विंग्स इस कंपनी का नेम है। और इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको पसंद नहीं आए तो आप इसको 10 दिन में रिटर्न कर सकते हैं अमेज़ॉन की तरफ से। और ये 236 रुपये का। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। नमस्कार।